गुड मॉर्निंग एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो गाइस। तो ये वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ 1 लाख रुपीस का पूरा पीसी बिल्ड। तो किशन सर, हम लोग ने ये पूरे पीसी बिल्ड में अभी क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किया? सर देखिए, ये एक ऐसा पीसी का मैं आपको वीडियो में बताऊंगा जिसके अंदर आप काफी अपग्रेड एंड डाउनग्रेड कर सकते हो। बेसिकली आपको मैं स्टार्टिंग में बताता हूँ, 1 लाख के अंदर एक परफेक्ट गेमिंग और एडिटिंग या कुछ भी मल्टीटास्किंग पीसी चाहिए, ये पीसी सॉल्यूशन है। जिसके अंदर हमने यूज किया इंटेल कोर i5 12400F प्रोसेसर, बेसिक बट पावरफुल प्रोसेसर है। मदरबोर्ड मैंने यूज किया B660M मोर्टार वाईफाई DDR4 सीरीज का मदरबोर्ड मैंने यूज किया है, और इसके लिए मैंने 16 GB रैम यूज किया ट्राइडेंट जेट, और 500 GB का Gen 4 SSD यूज किया जो ओरस का न्यू है। इसके अंदर आपको ब्रांड्स भी चेंज कर सकते हो। पावर सप्लाई मैंने यूज किया 850 वॉट्स का। केस जो मैंने यूज किया कोर्सेर का 4000D। अगर आपका कूलर मास्टर का फैन हो या MSI का फैन हो, केस में आप स्वाइप अप करवा सकते हो। केस के अंदर बहुत सारे ऑप्शन है। और ग्राफिक कार्ड मैंने यूज किया 6600 जो 8 GB का हाई एंड ग्राफिक कार्ड है। एडिटिंग के लिए काफी अच्छा है, जो 3050 के परफॉर्मेंस से थोड़ा सा अच्छा रहता है। सो अगर ये ग्राफिक कार्ड के साथ में अगर ये पीसी पूरा बिल्ड करते हो, आपको 1 लाख के अंदर बन जाता है। तो 1 लाख के अंदर आपको ये परफेक्ट पीसी बिल्ड बन जाता है। अगर आप ग्राफिक कार्ड नहीं लेते हो तो ये पीसी आपको 60,000 में मिलेगा। सो अगर आपका बजट 60,000 तक है, ये पीसी रहेगा, लेकिन इसके अंदर ग्राफिक कार्ड नहीं लगाओगे तो आउटपुट नहीं आएगा, क्यों 12400 में नहीं रहता है। तब आपको एक 2-3 हजार रुपए बजट बढ़ा के 12400F की जगह 12400 लेना पड़ता है। सो ये परफेक्ट सोल्यूशन जो है आपको 1 लाख के अंदर मिल जाता है। अगर देखिए, अगर आपको मैं ये वीडियो थोड़ा लंबा खींचूंगा, और प्लीज आप ध्यान से देखना, इसके अंदर मैं कैसे अपग्रेडेशन बताता हूँ। पहली बात ये है कि प्रोसेसर को और भी आपको थोड़ा ठंडा रखना है, कूल रखना है, फ्रिज के जैसा यूज करना है, तो आपको लिक्विड कूलर लेना पड़ता है, जो एक 7000 के अंदर MSI और कूलर मास्टर डीप कूल कोई भी ले सकते हो, 240 mm का आता है। बजट है तो NZXT फ्रैक्टल डिजाइन ऐसा प्रीमियम ब्रांड के ऊपर भी आप जा सकते हो, क्योंकि केस मैंने काफी अच्छा दिया जिसके अंदर फ्यूचरली पूरा अपग्रेडेबल है। सो मेन हो गया प्रोसेसर के अंदर आपको अपग्रेडेशन करना है तो 5000 आप वो करके आपका पीसी का परफॉर्मेंस बढ़ा सकते हो, लाइफ भी ज्यादा आ जाएगा। नहीं, आपको प्रोसेसर का कूलर यही रखना है तो इंटेल का स्टॉक कूलर भी काफी अच्छा आता है, और बजट थोड़ा सा कम है, मीन्स एक 7000 रुपए तक आपका बजट कम है। देन यू कैन स्वाइप अप विथ योर ग्राफिक कार्ड। 93,000 के अंदर ये मैं बिल्ड बना के दूंगा RTX 3050 के साथ में। तो RTX 3050 भी वन ऑफ द बेस्ट ग्राफिक कार्ड बोल सकते हो। अगर आपका बजट थोड़ा सा भैया मेरा और भी 5000 ज्यादा है, मीन्स 1,05,000 रुपए तक मेरा बजट है, देन आप जा सकते हो 6600 XT ग्राफिक कार्ड। 6600 XT वन ऑफ द बेस्ट ग्राफिक कार्ड है। सो अगर आपका बजट 1,05,000 है, इसके ऊपर आप स्वाइप अप कर सकते हो, मीन्स पीसी का परफॉर्मेंस और भी आपको काफी अच्छा है। नहीं भैया मेरा बजट और भी 10,000 है तो और भी खींच लो, तो 3060 हम देंगे। इसके अंदर ब्रांड्स भी वेरिएंट है, 2-3 हजार रुपए मैक्सिमम डिफरेंट रहता है, उससे ज्यादा कुछ नहीं रहता है। सो 1,15,000 के अंदर हम आपको 3060 के साथ में बना के देंगे। नहीं भैया मैं तो और भी बजट बढ़ाऊंगा, मेरा बजट जो है ना और भी एक 15-17 हजार रुपए और भी खींचने से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, और मुझे परफॉर्मेंस और भी अच्छा चाहिए। लेकिन मैं 1080 लेवल का ही गेमिंग करता हूँ, लेकिन मुझे हाई एंड एडिटिंग के लिए जो सिस्टम फ्रीज ना हो या हैंग ना हो वैसा वाला जीपीयू के साथ में चाहिए, देन आप स्वाइप अप कर सकते हो 3060 Ti के साथ में। 3060 Ti अगर आप लेते हो तो आपका ओवरऑल पीसी 1,32,000 के अंदर बन जाता है। अगर भैया आपका बजट और भी एक 10-15 हजार रुपए एक्स्ट्रा है, देन यू कैन गो विथ 3070 Ti। 3070 Ti वन ऑफ द बेस्ट ग्राफिक कार्ड बोल सकते हो, जो आपका बजट को एक 145 के अंदर बना देगा। लेकिन यही नहीं रुकते हैं, आपका पीसी का अपग्रेडेशन और भी करना है। नहीं भैया मेरा बजट तो और भी 20,000 ज्यादा है, सो आपको मैं रिकमेंड करूंगा 3080। 1,65,000 के अंदर मैं आपको 3080 ग्राफिक कार्ड के साथ में ये पीसी बिल्ड करके दे सकता हूँ। इतना अपग्रेडेशन कर दिया, 5,000-6,000 रुपए आप कूलर में इन्वेस्ट करते हो तो आपका पीसी का परफॉर्मेंस और भी अच्छा हो जाता है। रैम 16 GB है, और 16 GB रैम ऐड करना है तो 7-8 हजार रुपए और एक्स्ट्रा हो जाता है। लेकिन आपका प्रोसेसर, यार मुझे तो i5 पसंद नहीं आया, मुझे i7 के अंदर स्वाइप अप करवाना है, तो i7 का 12700F अगर आप प्रोसेसर लोगे, अगेन आपका बजट सिर्फ एक 8,000 रुपए बढ़ेगा। मींस 8,000 रुपए एक्स्ट्रा देने से आपका ओवरऑल जो मैंने प्राइसेस बोले थे उसके ऊपर 8,000 एक्स्ट्रा में आपको 12700F मिल जाएगा। नहीं भैया मुझे तो 12700F नहीं के चाहिए, तो आपको सिर्फ और 5,000 रुपए एक्स्ट्रा देना पड़ेंगे। लेकिन उसके साथ में के में कूलर नहीं आता, तो कूलर के भी 5,000 और एक्स्ट्रा बढ़ जाते हैं। और मैंने इस पीसी के अंदर जो पावर सप्लाई डीप कूल का 850 किया है, उसके अंदर आप स्वाइप अप कर सकते हो कूलर मास्टर गीगाबाइट, या कोई भी MSI का भी इवन कूलर पावर सप्लाई ले सकते हो, या कोर्सर का भी ले सकते हो। ऑलमोस्ट सिमिलर प्राइसेस के अंदर आते हैं, जो आपके हर तरह के ग्राफिक कार्ड को आपका खींच लेता है। ये फुल्ली मॉड्यूलर गोल्ड रेटेड के अंदर रहेगा। और केस के अंदर तो मैंने आपको ऑप्शंस बता ही दिए थे कि कैसे आप स्वाइप अप और डाउनग्रेड या अपग्रेड कर सकते हो इस पीसी के अंदर। और इस पीसी में अगर और भी कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो आप कमेंट में बताइए, ताकि नेक्स्ट वीडियो के अंदर और भी हम इसके अंदर इंप्रूवमेंट कर सके। ओके, तो सर अभी आते हैं इसके सारे इंडिविजुअल कंपोनेंट्स प्राइसिंग के ऊपर, तो मुझे इंडिविजुअल कंपोनेंट्स प्राइसिंग के बता दीजिए। देखिए 12400F है, आपको 15,500 में आ जाता है, और B660M मोटर वाईफाई DDR4 एक 17,500 में आ जाता है। और आप रैम लेते हो तो ट्राइडेंट
ट्राइडेंट जेट जो नियो सीरीज का है, या ट्राइडेंट जेट जो 8200 में मिल जाता है, 500GB NVMe Gen 4 SSD जो 8800 में मिल जाता है, 6600 अगर आप लेते हो तो 40,000 के अंदर मिल जाता है। अगर आप 850 वॉट्स का गोल्ड रेटेड फुली मॉड्यूलर पावर सप्लाई डीप कूल का लेते हो तो 8800 में मिल जाता है, और कोर्सेर का 4000D ये केस जो है 7000 के अंदर मिल जाता है। और रैम जो मैंने इसके अंदर यूज किया था 16GB का रैम है, आप इसके अंदर नॉन RGB का लोगे तो 1000 रुपीज और कम हो जाएगा। अगर स्टोरेज आपको 1TB लेना है 3000 एक्स्ट्रा होगा, और 2TB लेना है तो 4000 रुपए एक्स्ट्रा होगा। लेकिन आप 3050 ट्रिपल फैन वाला लोगे तो आपको 33,500 के अंदर मिल जाएगा। ये कंपोनेंट्स अगर आप इंडिविजुअली खरीदोगे तो भी ये प्राइस ही रहेगा। अगर आप ओवरऑल बिल्ड करते हो तो थोड़ा बहुत और हम डिस्काउंट देते हैं, लेकिन हम ये मैनिपुलेट नहीं करेंगे कि यार आपको 10,000 हम बिल्ड के साथ में कम दे देंगे, तो वो सब फ्रॉड हम नहीं कर सकते। ओके, थैंक यू सो मच सर। और गाइस ये था पूरा वीडियो। ये वीडियो में मैंने सारे आपको प्राइजेस बता दिए कि कोई ग्राफिक कार्ड आप स्वैप करोगे तो क्या प्राइजेस आएंगे। तो आई होप कोई वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड ऑल योर विशेस कम टू गाइस, बाय बाय।